हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास यहां पे टेक्नो कंपनी का फ़ोन है और अगर आपके फ़ोन पर यहां पे आवाज़ नहीं आ रहा है, यानी कि अगर आप अपने फ़ोन पे वीडियो प्ले करते हैं या तो फिर यूट्यूब में कोई वीडियो देख रहे हैं और अगर आपके फ़ोन पर आवाज़ नहीं आती है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग यहां पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको 3 से 4 तरीके बताऊँगा और इन सभी तरीकों को आप लोगों को अपने फ़ोन पर अप्लाई करना है, तो फिर आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार बंद कर लेना है और उसके बाद चालू कर लेना है, यानी कि अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है। तो ऐसा करने से आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाती है, तो ट्राई कर लीजिएगा। उसके बाद अगर इस ट्रिक से आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व नहीं होती है, तो आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लेना है या तो फिर नॉर्मल सा रिबूट कर लेना है। ओके, और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे अपने फ़ोन पर सबसे पहले ये चेक करना है कि कहीं आप लोगों ने अपने फ़ोन को साइलेंट में तो नहीं कर दिया है, क्योंकि अगर आपका फ़ोन यहाँ पे साइलेंट में रहता है और उस टाइम आप जो है कोई वीडियो अगर प्ले करते हैं तो उसकी आवाज़ यहाँ पे नहीं आती है। तो आप लोग यहाँ पे साइलेंट मोड को भी चेक कर लीजिए। और लास्ट में दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन पर सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करना है, यानी कि अगर आपके फ़ोन पर यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट आया है तो आप लोग अपने फ़ोन को जो है अपडेट कर लीजिए। तो अपडेट आप करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे आप लोग इन सभी तरीकों को जो है अपने फ़ोन पर अप्लाई करके ज़रूर देखिएगा।